दोस्तों, हमिंगबर्ड पक्षी हवा में कलाबाजी करने के लिए जाना जाता है। हमिंगबर्ड के पास अद्भुत क्षमता होती है। ये एक ऐसा पक्षी है जो लंबे समय तक हवा में मंडरा सकता है। ये पीछे और उल्टा भी उड़ सकता है। उड़ान के दौरान ये तेजी से अपनी दिशा बदल सकता है। ये पक्षी एक सेकंड में 20 से 80 बार अपने पंखों को फड़फड़ा सकता है। इतना ही नहीं दोस्तों, ये पक्षी इंसानों की तरह खराटे भी मारता है। A scientist in Peru. दोस्तों, आपका पसंदीदा पक्षी कमेंट में बताना और लाइक करना और सब्सक्राइब करना।